एक्सकावेटर 140 कोबेल्को की ट्रैक चेन है। ये कई जगह पे बुश टूट गए हैं और लिंक टूट गई है, तो रिपेयरिंग के लिए ये चेन आई है। तो बने रहे वीडियो में। अभी हम इसको सब बोल्ट काट के और सब अलग करेंगे अभी हम। काट दिए है और ये एक लिंक टूटा हुआ है। लिंक टूटे हुए हैं 2-3 और बुश जो ये टूट गए हैं। ये देखिए इतने टुकड़े हो गए थे बुश के। ये देखिए काट काट के बुश निकाल रहे हैं टूटे हुए। ये सब फट गए हैं बुश। ये 4 लिंक आई है और पीने आए हैं और बूस आए हैं। इसके अंदर बोल्ट है, ये लिंक और बूसिस आ गए हैं। तो अभी हम करेंगे फिट। तो बने रहे वीडियो के अंदर। तो ये एक्सकावेटर 140 की हमने ट्रैक चेन कर दी है रेडी। ये 3 सेट लिंक डाली, फिर बूस डाले और पीने डाली नहीं। ये देखिए ये लिंक रेडी कर दिया है अभी हमने। और ये बुश डाले हैं नए और वो बोल्ट डाले नए। हमने 6 बुश डाले हैं नए टोटल। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।